बता मेरी किस्मत तू बदल दे। मस्त है, अभी उधर जाएंगे ये दोनों बंदर है। हम इधर आ गए हैं कामरेज चौकड़ी पर। आधे ओ विमान प्लेन है ना, प्लेन दिखाने का है तुमको, तो मेरे ब्लॉग में तुम बने रहने का। और आज मैं हिंदी में ब्लॉग बना रहा हूँ तो थोड़ा मिस्टेक तो रहेगा मेरा भाई, तो देखने अभी मजा आएगा ना भिड़ो देखने का। ये मयूर भाई है, ये अली है, तो हम तीनों आया है इधर। इधर है कामरेज, इधर इसकी कबाड़ी है, तो इधर मैं इसको लेके आया एयरपोर्ट पे। तो अभी देखने का बढ़िया मज़ा आएगा और मेरे को सपोर्ट करने का। मैं हिंदी में ब्लॉग बना रहा हूँ तो है ना, क्या बात है भाई। सरकार का साडी अपनी तो बंदे नाल ते ताकड़िया रखी दा असला रेलियां ते किवें हो जू परचा वेलियां ते नाल शूटर पक्के रख लिया। डॉलर का वीडियो ले लगी 10 रुपया शूटर में तो आया ने लाई तो मशीन दी मेरी किस्मत तू बदल दे। रख हिम्मत बस चल दे, तेरे साथी मेरे कदमों पे है निशान।
हम आ गए इधर विमान के पास, और उधर विमान है, देखो कितना मस्त है। अभी उधर जाएंगे, थोड़ा गंदा हो गया है, कुछ बात नहीं, फोटो खींचेंगे, वीडियो बनाएंगे। और भाई आ रहा है और गेट खोलने। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। ये दोनों बता रहे हैं गेट खोलो, तो भाई बोल रहा है नहीं नहीं, मना बोल रहा है। तो हम जाएंगे, कोई बात नहीं, कुछ ही कर लेंगे।